तो ये है मारुति की इर्टिगा और उस्ताद जी से पूछते हैं क्या प्रॉब्लम है इसमें। तो उस्ताद सर जी नमस्कार भाई और राम राम सभी भाइयों को। भाई ये गाड़ी आर्टिका है, पेट्रोल की टैक्सी नंबर गाड़ी है। इस गाड़ी में जब हम गाड़ी को चलाते हैं तो गाड़ी में कोई दिक्कत नहीं। जैसे गाड़ी के हम ब्रेक मारते हैं, जैसे कि हाफ ब्रेक मार के रखें तो गाड़ी में कच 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 का साउंड आता है। अच्छा ठीक है। और अच्छी तरह देखें तो इसमें रियर लेफ्ट से आवाज़ आती थी। हमें ड्राइव किया इस गाड़ी को क्योंकि ड्राइवर की कंप्लेंट थी, मैंने चला के देखा है तो लेफ्ट से आवाज़ आ रही थी। मतलब भाई मैं गाड़ी को चेक करता हूँ, पहले गाड़ी को जैक लगाया तो गाड़ी के पहिए घुमा के देखा हमने तो उसके बिल बेरिंग में आवाज़ आ रहा है। अच्छा ठीक है, तो आवाज़ आ रहा है तो पिले भी दिखा रहा है। उसके बाद फिर मैंने आवाज़ चेक करने के बाद देखा भाई जो टायर भी खुलवाते हैं बेरिंग तो ख़राब है। तो उसके बाद खोलने के बाद पता चला ब्रेक शू भी ख़त्म है। अब दिखाते हैं कि हमें प्रॉब्लम क्या है। जो कि इस गाड़ी के ब्रेक बेरिंग दिखाता हूँ पहले मैं आपको। ये देख रहे ये हाँ देख रहे साउंड आ रहा है। ये ब्रेक बेरिंग खराब, इसको क्या नाम है, बिल बेरिंग खराब हो गया बिल्कुल। तो इसका बिल बेरिंग अलग से नहीं आता। देखिए आप पीले आ रहा है खटर खटर, ये देखिए साउंड, मैं हाथ हिला रहा हूँ तो इसमें बेरिंग अलग से नहीं आता, पूरा हब कंप्लीट आता है जी। जिसमें कि बेरिंग खराब होने की वजह से क्या हो रहा है, हब टेढ़ा चल रहा है इसका। जब हब टेढ़ा चल रहा है तो उस कंडीशन में क्या हो रहा है कि आपका देखिए ड्रम है, देखिए यहाँ पे निशान छोड़ दिया इसने। अच्छा यहाँ देखिए मार्किंग बन गया है, निशान आ रहा है, जिसकी वजह से टेढ़ा चलने की वजह से ये आपका ड्रम भी टेढ़ा हो रहा है। जब ये हब टेढ़ा होगा ड्रम भी टेढ़ा हो रहा है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है कि इसके रजिस्टर के अंदर रजिस्टर कहाँ रखा आपने, ये रहा देखिए यहाँ पे टकराना चालू हो गया। देखिए निशान बना रहा है। अच्छा यहाँ पे आपका जो ड्रम है ये रगड़ना चालू कर दिया। देखिए इसमें उसका आवाज है ये। यहाँ पे जैसे हम ब्रेक मारते हैं टेपर हो जाता है, यहाँ साउंड बनने लगता है रगड़ के। और इसकी वजह से क्या हुआ कि जब एक तरफ टेढ़ा होकर चलने लगा तो एक ब्रेक शू देखिए पूरा मोटा पड़ा हुआ है। हाँ। इसमें पूरा माल है देखिए आपको, और एक तरफ का बिल्कुल खत्म हो गया। देखिए इसमें पूरा खत्म हो गया। हाँ, जो आगे साइड का है, क्योंकि जब आप ब्रेक गाड़ी आगे चली ब्रेक मारा तो टेढ़ा आगे तक होगा, तो ये वाला ब्रेक शू पूरा खत्म कर दिया टेपर चलने की वजह से। अच्छा ये और इसमें पूरा माल पड़ा हुआ देखिए आप, इसमें आधा से ज्यादा होगा और उसमें बिल्कुल आपका खत्म हो गया, खत्म है, मेटल पे आ गया है। मेटल पे आ गया। हाँ, जिसमें कि बेरिंग खराब है, टेढ़ा होकर चल रहा है इस वजह से। अच्छा अच्छा हाँ, अगर इन्होंने बेरिंग पहले एक चीज़ ध्यान चेक कराते हैं दिखाते तो इनका ब्रेक शू खराब नहीं होता, ब्रेक शू बच जाता है। जो खर्चा है लगभग कितने का ब्रेक सर ब्रेक शू करीब इनका अभी TVS का लाया है। TVS इनका करीब आया है 900 रुपये के आसपास का। अच्छा 900 रुपये कस्टमर खुद ही लेके आए हैं। अच्छा और बिल बेरिंग जो कि ओरिजिनल तो पता है बाहर मार्केट में है नहीं, इन्होंने मार्केट में लोकल पता करके आए हैं, जो इनको 1800 रुपये कस्टमर पर वो बता रहे हैं दुकान वाले। 1800। हाँ, जो कि पार्ट खुद कस्टमर ला रहे हैं, हम नहीं ला रहे हैं। अच्छा वो खुद ही खरीद के ला के दे रहे हैं हमें। नहीं तो कोशिश ये करें कि पार्ट जेन्युइन डालें और आप NGP के ही डालें। अगर मारुति गाड़ी तो NGP डालें, जिस कंपनी की गाड़ी है अदर उसी कंपनी का पार्ट डालें। अच्छा अच्छा जैसे हुंडई का तो हुंडई का पार्ट जेन्युइन डालें तो बेटर रहेगा। कि थोड़ी सी कॉस्टली तो होता है लेकिन जो चीज़ जेन्युइन वो जेन्युइन रहेगा। तो क्या लेबर चार्ज है सर? सर मेरा लेबर चार्ज है सर से इनसे जो ले रहे हैं हम 700 रुपये ले रहे हैं। 700 रुपये जी। बिल बेरिंग और ये बिल बेरिंग डालने का और दोनों साइड का ब्रेक शू चेंज होगा, क्योंकि ब्रेक शू 4 पीस कंप्लीट आते हैं। अच्छा 4 पीस है ना, तो उस साइड का भी चेंज करेंगे साथ साथ। उस साइड का भी चेंज करेंगे। देखिए जैसे कि अभी ये गाड़ी को हम चेक कर रहे हैं, इसमें कई प्रॉब्लम और मिल रही है हमें। तो इसमें देखिए मैं चेक किया तो इसमें सोकर भी लीक है हल्का, लेफ्ट में देखें सोकर लीक है। तो मैंने सर को बता दीजिए आपका सोकर भी लीक है। अभी हमें अप्रूवल देंगे तो आगे हम काम करेंगे, नहीं तो रुका रहेगा। वो जैसा कहेंगे वैसा करेंगे। और प्लस ये देख लें कि अरे ड्रम आप कटा हो, जो फेस है अगर ये फेस करके जैसे देखिए खड्डा पड़ गया, आगे देखिए इधर डाउन हो गया, इधर ऊंचाई है, इसको हम फेसिंग में भेजेंगे। इसको फेस कराएंगे, इतना ही फेस होगा। प्रॉपर फेस होने के बाद फिर ये प्रॉपर सेटिंग आएगी। नहीं तो क्या होगा जब हम सेटिंग करेंगे आगे तो इसका माल पड़ा हुआ है, आगे बैठेगा लूज के डालेंगे फिर पीछे जाकर लूज हो जाएगा। उस टाइम में क्या होता है अगर इस कंडीशन में होगा तो आपका पैडल जो ब्रेक पैडल वो नीचे जाएगा। जब आप ब्रेक मारते हैं तो पैडल नीचे जाएगा, क्योंकि इसमें गैप ज़्यादा बन जाएगा एडजस्टिंग करते टाइम। अच्छा तो इसको फेस भी कराएं, प्रॉपर तरीके से देखें कि एक कटा है तो फेस कराएं। ड्रम नया डाल लें आप, या ड्रम ज़्यादा डाउन है तो नया डलेगा, लेकिन इसमें फेस हो जाएगा। इसमें भी है होने पर कमाल है। और ब्रेक शू नया डल रहा है तो उस कंडीशन में ब्रेक से बिल सेंटर वगैरह भी चेक करें आप कि बिल सेंटर वगैरह लीक तो नहीं है। अगर ये भी लीक हो पता चला कि आप दोबारा फिर खोल रहे हो, कस्टमर को पेमेंट ले रहे हो, तो एक ही बात प्रॉपर हर चीज़ चेक करें। अच्छा और प्रॉपर को क्लीन करें, क्लीन करके फिर लगाएं और गाड़ी को चलाएं। हैंड ब्रेक एडजस्ट करें प्रॉपर, आगे हैंड ब्रेक लूज करें।
जो लीवर है लीवर से पूरा लूज करें, पहले यहाँ से एडजस्ट करें दोनों यहाँ से, पहिए का। अच्छा। दोनों पहिए का एडजस्ट करने के बाद फिर आप आगे से एडजस्ट करें, नहीं तो वहाँ पे एडजस्ट आप यहाँ करोगे तो प्रॉपर हो नहीं पाती। अच्छा, तो बेटर यही रहता है कि पहले आप वहाँ लीवर के पास से लूज कर दें, जीरो करें। तो हैंड ब्रेक पीछे क्या लगता है? हाँ, पीछे पार्किंग, हैंड ब्रेक को पार्किंग ब्रेक भी बोलते हैं, अच्छा तो सिर्फ पीछे पीछे के लिए होता है। अच्छा, तो यही बेटर होगा कि पीछे आगे पहले लूज करें, फिर यहाँ पर एडजस्ट करें, इसको कंप्लीट करें, टायरों पर लाएँ, उसके बाद जाके आप आगे फिर ब्रेक को एडजस्ट करें। अच्छा। सर देखिए नया हब ले आए हैं, ये हब को फिटिंग कर रहे हैं, ये नया हब है जो डिब्बा इसका, और ये पुराना है। अब देखिए हमने यहाँ पे नया हब लगा रहे हैं, ये देखिए ये न्यू हब है, ये ओल्ड है जो खराब था, और ये नया हब इसके अंदर लगा रहे हैं, क्योंकि हब लगाने के बाद ही प्रॉब्लम मुख्य होगी इसकी। तो कितने का पड़ा हम? सर ये हब आया है कि 2100 रुपये का 2100 का। जी, अच्छा, जो कि एनजीपी का नहीं है, लोकल ही है I think। हाँ लोकल ये लेकिन ठीक चलते हैं। तो ये है एक साथ है। दोनों साइड चेंज होगा? नहीं, हब जो एक साइड का चेंज होगा, ब्रेक शू दोनों साइड चेंज होंगे। अच्छा, ये एक साइड का चेंज जी। होगा। अच्छा,